आज आम सप्तम श्रेणी इंग्लिश रीडर बहिर लेसन 2 द जैकल एंड द रोस्टर रो SGP 2 टी पढ़िबा एवं एहार क्वेश्चन आंसर गुडी को आलोचना करिबा। द रोस्टर क्लोज्ड हिज आईज एंड sang लाउडर एंड क्लियर कुकु डुडुलडू। तापरे से कुकुडा गंजाटी कोकिसियाली रो कथा मानी आखि बंद करकी जोर से आउ क्लियर रे कुकु डुडुलडू गीत गाइला। देन स्नैप द जैकल caught the roster by its neck and ran away। तापरे से श्रुगालटी से कुकुडा गंजार बेक को देखिकी झांपी पकेला। मान स्नैप माने होची झांपी पकेबा। आउ ran away आउ दौड़ी पड़ेला। द ओनर ऑफ द रोस्टर चेज्ड बिहाइंड। से कुकुडार मालिक ता पछे पछे ताकू घौड़ाइला। हिज वाइफ एंड सन्स जॉइन हिम। तारो स्त्री एवं पिला छुआ माने मध्य ता सहित घौड़ाइले। ऑल्सो जॉइंड हिज नेबर्स। तार पड़ोशी माने मध्य ता सहित मिसिकी घौड़ाइले। बट द जैकल वाज मच अहेड ऑफ दोज रनिंग बिहाइंड। किंतु श्रुगालटी पछरे दौड़ुवा लोकमानक ठारू बहुत आगरे थिला। द रोस्टर इन द मेन टाइम सेड मिस्टर जैकल आई एम हैप्पी टू बी विथ यू। एही सब परिस्थिति रे गंजा तेळे मात्र विचलित न होई श्रुगाल को कहिला जे से श्रुगाल भलिया सांग पाई बहुत खुशी अछि। विदाउट वॉकिंग आई एम वॉकिंग, विदाउट फ्लाइंग आई एम फ्लाइंग। व्हाट ए ग्रेट फीलिंग। से निजे न चली भी चालुची एवं निजे न उड़ी मध्य उड़ी पारुची। एपरी अनुभूति ताको बहुत आनंद दउची। एंड माय ओनर इज ए माइजर, ही नेभर गिव मी एनीथिंग टू इट। से आउ मध्य कहिला जे तार मालिक बहुत कृपण एवं ताकू केबे भी खाइबाकू देउ नथिले। व्हाई डू नॉट यू टेल दिस टू देम। से कहिला जे ए सब कथा टिके आम पछरे आसुवा लोकमानकू टिके कहि दउनो बोली से श्रुगालकू कहिला। एबे आमे एहारो क्वेश्चन आंसर गुडी को आलोचना करिबा। नंबर 1 टी देछि डिड द रोस्टर सिंग क्लोजिंग इट्स आईज। कौन से कुकुडा गंजाटी तार आखि बंद करिकी गीत गाइला की। आंसर यस द रोस्टर sang क्लोजिंग इट्स आईज। हाँ से कुकुडा गंजाटी तार आखि बंद करिकी गीत गाइला। तापर नंबर 2 टी देछि व्हाट डिड द जैकल डू। तापर से कोकिसियाली बा श्रुगालटी कौन करिला। आंसर द जैकल सडनली कॉट द रोस्टर बाय इट्स नेक एंड ran away। तापर से श्रुगालटी संगे संगे से कुकुडार बेक को झांपी पकेला एवं दौड़ी पड़ेला। तापर नंबर 3 डी देछि हु ran आफ्टर द जैकल। किए से श्रुगाल पछे पछे दौड़ेले। आंसर द ओनर ऑफ द रोस्टर ran आफ्टर द जैकल। द ओनर्स वाइफ, सन एंड देयर नेबर्स ऑल्सो जॉइंड द ओनर एंड दे ऑल चेज्ड द जैकल। सही कुकुडा गंजाटीर मालिक से श्रुगाल पछे पछे धाइला। तापरे परे से कुकुडा गंजार मालिकर स्त्री, पुओ एवं तार पड़ोशी माने मध्य ता सहित से श्रुगाल पछे पछे घौड़ाइबाकू लागिले। तापर नंबर 40 देछि व्हाई डिड दे चेज द जैकल। काहेकि से माने से श्रुगाल को घौड़ाउथिले। आंसर दे ऑल चेज्ड द जैकल टू फ्री द रोस्टर फ्रॉम द जैकल। सही कुकुडा गंजाटी को श्रुगाल कबलरू रक्षा करिया पई से माने श्रुगालर पछे पछे धाइथिले। नंबर 5 व्हाई कुड नॉट दे कैच द जैकल। काहेकि से माने से श्रुगाल को धरि पारले नाही। आंसर द जैकल वाज वेरी फास्ट एंड इट वाज मच अहेड ऑफ द पीपल चेजिंग इट सो दे कुड नॉट कैच इट। श्रुगाल बहुत जोर से दौड़े एवं से ता पछरे घौड़ुथिबा लोकंक ठारू बहुत दूर रे मध्य थिला। सेइथिपई से लोक माने से श्रुगाल को धरि पारले नाही। तापर नंबर 60 देछि व्हाई डिड द रोस्टर से दैट इट वाज हैप्पी टू बी विथ द जैकल। काहेकि से कुकुडा गंजाटी कहिला कि श्रुगालर मुहरे थाई कि ताकू बहुत भलो लागुची बोली। आंसर द रोस्टर वांटेड टू बी फ्री द जैकल्स होल्ड सो इट लाइड टू फूल द जैकल। से कुकुडा गंजाटी से श्रुगाल कबलरू रक्षा पाइबा पई चाहुथिला। तेणुकरी से श्रुगाल को बोका बनेया पई एपरी कहिला। तापर नंबर 70 देछि वाज इट रियली हैप्पी और टेलिंग ए लाई। कौन से कुकुडा गंजाटी कौन प्रकृति रे खुशी थिला कि ना से मिछ कहउथला। आंसर द रोस्टर वाज टेलिंग ए लाई, इट वाज नॉट रियली हैप्पी। से कुकुडा गंजाटी मिछ कहउथला, से प्रकृति रे खुशी नथिला। तापर नंबर 80 देछि व्हाट डिड इट से अबाउट इट्स ओनर। से कुकुडा गंजाटी तार मालिक विषय कौन कहिला। आंसर द रोस्टर सेड दैट इट्स ओनर वाज ए माइजर एंड ही नेवर गेव इट एनीथिंग टू इट। से कुकुडा गंजाटी श्रुगाल को कहिला कि तार मालिक से कुकुडा गंजार मालिक बहुत कृपण कंजूसटा, से ताकू किछि भी भल से खाइबा को दिए नाही। तापर नंबर 90 देछि व्हाट डिड द रोस्टर आस्क द जैकल टू डू।
ତାପରେ ସେ କୁକୁଡ଼ା ଗଞ୍ଜାଟି ସେ କୋକିଶିଆଳିକୁ ବା ଶୃଗାଳକୁ କ'ଣ ବୋଲି କହିଲା? ଆନ୍ସାର, ଦ ରୋଷ୍ଟର ଆସ୍କଡ ଦ ଜାକେଲ ଟୁ ଟେଲ୍ ଦ ପିପୁଲ ଚେଜିଂ ଦେମ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଦ ରୋଷ୍ଟର ଇଜ୍ ହାପି ୱିଥ୍ ଦ ଜାକେଲ୍ସ କମ୍ପାନୀ। ସେ କୁକୁଡ଼ା ଗଞ୍ଜାଟି ଶୃଗାଳକୁ କହିଲା ଯେ ସେ ଶୃଗାଳ ପଛରେ ଘଡ଼ିଥିବା ଲୋକଙ୍କୁ ସେ ଶୃଗାଳ ଯାଇକି କହୁ କି ସେ କୁକୁଡ଼ା ଗଞ୍ଜାଟି ସେ ଶୃଗାଳ ସହିତ ବହୁତ ଭଲରେ ଅଛି ବୋଲି, ହାପି ଅଛି, ଖୁସିରେ ଅଛି ବୋଲି କହୁ ବୋଲି କହିଲା। ଏହା ଥିଲା ଦ ଜାକେଲ ଆଣ୍ଡ ଦ ରୋଷ୍ଟର SGP2ର କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆନ୍ସାର। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଛି ତାହେଲେ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବା ପାଇଁ ଜମାରୁ ବି ଭୁଲିବ ନାହିଁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଫର୍ ୱାଚିଂ।